Hello dear children, welcome back to the Acknowledge series by Amit Publishing House. I am Vandana and today we are going to do your book 1. So children, this is your social studies book and the name of your book is Time Travelers Unraveling History's Mysteries. So children, today we are going to start the book and we are going to learn the first chapter of this book and the name of this chapter is Myself. So everybody likes to write about myself. Sab har kisi ko apne bare mein likhna acha lagta hai. So whenever we start with any verb, jab bhi bhi hum koi bhi verb start karte hain to hum kya karte hain, सबसे पहले जो कॉपी का जो फर्स्ट पेज है उसमें हम लिखते हैं माय सेल्फ. सो लेट्स रीड व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न इन दिस चैप्टर. सो चिल्ड्रन, हियर यू कैन सी यू हैव टू ड्रॉ और पेस्ट अ पिक्चर ऑफ योर सेल्फ व्हेन यू वर अ बेबी. सो यहाँ पे जो फर्स्ट ब्लैंक है इसमें आपको अपनी फोटो बनानी है या फिर पेस्ट करनी है जब आप एक छोटे बेबी थे. नेक्स्ट, हाउ यू लुक नाउ, अब आप कैसे दिखते हो जब आप क्लास 1 में हैं तो आप कैसे दिखते हैं, ये वाली पिक्चर आपको यहाँ पे पेस्ट करनी है. नेक्स्ट, हाउ यू मे लुक व्हेन यू ग्रो ओल्ड, जब आप बड़े हो जाएंगे तो आप कैसे दिखेंगे, तो वो पिक्चर तो आपके पास नहीं है तो दैट यू कैन ड्रॉ हियर. So this you have to do it by yourself children. Now let's come to the next page. So children, all about me that we are going to learn. So here some questions are given, kuch question diye gaye hain and in the blanks we have to fill in the blanks. So the first question is, what is your name? So everybody knows their names? Yes, what? So here write down your name. My name is and then you have to write down your name. Suppose aapka naam hai Riya, to aap likho Riya and aapka jo bhi surname hai, agar Singh hai, Verma hai, kuch bhi hai, to aap yahan pe likh do usko. So Riya Verma. Next, where do you live, aap kahan rehte ho? I live in and then ब्लैंक में उस सिटी का नाम लिखना है जहाँ पे आप रहते हो. फॉर एग्जाम्पल, आई लिव इन दिल्ली, तो दिल्ली लिख दीजिए यहाँ पे. आई लिव इन मेरठ, सो राइट डाउन हियर मेरठ. आई लिव इन आगरा, सो राइट डाउन हियर आगरा. सो वेर एवर यू लिव, जहां भी आप रहते हो उस जगह का यहाँ पे हमें नाम लिखना है. ओके, हाउ ओल्ड आर यू, आप कितने इयर्स ओल्ड हो, देन हियर यू हैव टू राइट डाउन द नंबर. I am dash years old, I am 3 years old, I am 7 years old or I am 6 years old. What are you? Aap kaun hai? Boy ya phir girl? So write down here. I am a boy likhenge, boy. Aur girls kya likhenge? Girl. Yes. Next is, what is the name of your school? So I know that everybody goes to school. मुझे पता है सब बच्चे स्कूल जाते हैं, तो आप जिस भी स्कूल में जाते हैं उस स्कूल का नाम आपको यहाँ पे लिखना है. The name of my school is and the name should be written here. यहाँ पे हम नेम लिखेंगे. For example, बाल विद्या निकेतन. So यहाँ पे हम लिख सकते हैं बाल, फिर विद्या, फिर निकेतन. Now the next is, what grade are you in? आप कौन सी क्लास में हो? So here we are going to write, I am in class 1 or class 2, whatever class you are, you have to write here. Which is your favorite color? So everybody has a favorite color. So write down your favorite color here. So क्या लिखना है आपको? My favorite color is, अब इसके आगे ये जो blank है, blank में हमने लिखना है अपना कलर, अपना फेवरेट कलर. सो माई फेवरेट कलर इज ब्लू और ब्लैक और ग्रीन और रेड, एनी कलर दैट इज अ फेवरेट आपको यहाँ पे लिखना है. नाउ
लेट्स लर्न सम मोर थिंग्स अबाउट माई सेल्फ. अभी तो हमने लिखा अपने बारे में जो भी इंफॉर्मेशन हमें पता थी, अपना नाम, अपनी एज, अपने स्कूल का नाम, अपने अपने फेवरेट कलर को के बारे में बताया हमने. अब हम क्या कुछ और पढ़ने वाले हैं. व्हाट थिंग्स आई लाइक, मुझे क्या क्या चीजें पसंद है. सो हियर वी आर टॉकिंग अबाउट रिया. ये रिया की स्टोरी है. सो लेट्स रीड रिया को क्या क्या चीजें पसंद है. सो हियर यू कैन सी देयर इज अ पिक्चर ऑफ रिया. दिस इज रिया. शी इज रिया. रिया इज वेरी हैप्पी टू मीट यू. यस, आपसे आज रिया को मिलकर बहुत खुशी हो रही है, जैसे मुझे हो रही है. She wants to be your friend. वो आपकी फ्रेंड बनना चाहती है. She wants to tell you the things she likes to do. तो उसे क्या क्या चीजें पसंद है रिया को, वो आपके साथ शेयर करना चाहती है. और फ्रेंड की सारी बातें हमें पता होनी चाहिए ना, उसे क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद है. सो रिया आपकी फ्रेंड बनना चाहती है, तो क्या आप उसके फ्रेंड बनोगे. चलो ठीक है, तो लेट्स रीड रिया को क्या क्या चीजें पसंद है. फर्स्ट इज आई लव टू गो टू स्कूल. रिया को स्कूल जाना बहुत ही अच्छा लगता है, वो लव करती है स्कूल जाना. आई लाइक टू प्ले फुटबॉल. रिया को फुटबॉल खेलना बहुत अच्छा लगता है. आई लव टू पेंट. और क्या पसंद है, पेंटिंग करना अच्छा लगता है. देखो यहाँ पे वो पेंट करे कितनी सुंदर पिक्चर बनाई है. ओके, सो आई होप आपको कुछ रिया के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल गई. उसे स्कूल जाना अच्छा लगता है, उसे फुटबॉल खेलना अच्छा लगता है और उसे पेंट करना भी अच्छा लगता है. नाउ नेम टू थिंग्स यू वुड लाइक टू लर्न फ्रॉम योर फ्रेंड. सो आप दो चीजों के नाम लिखो जो आपको अपने फ्रेंड से सीखनी है. अच्छा, मेरे फ्रेंड को तो ड्राइंग बहुत अच्छी आती है, मुझे उससे सीखनी है. अच्छा, उसे फुटबॉल खेलना बहुत अच्छे से आता है, मुझे उसे फुटबॉल खेलना सीखना है. नहीं नहीं खो खो खेलना सीखना है. सो दो चीजों के आपको नेम लिखने हैं जो आपको अपने फ्रेंड से सीखना है. सो दिस यू हैव टू डू ऑन योर ओन. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू लर्न इज आवर आइडेंटिटी कार्ड. हमारी आइडेंटिटी कार्ड मीन्स हमारा आईडी कार्ड जिसे हम कहते हैं. सो एन आइडेंटिटी कार्ड हैज इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन अबाउट अस. सो जब हम स्कूल जाते हैं तो हमारी फोटो क्लिक की जाती है वहां पे, और फिर क्या होता है, हमारी डिटेल्स ली जाती हैं और हमारा एक आइडेंटिटी कार्ड बनता है. इतना छोटा सा स्मॉल सा एक आइडेंटिटी कार्ड बनता है जिसमें एक रिबन लगा होता है जो हम अपने गले में पहनते हैं. ठीक है, और वो आईडी कार्ड किस लिए बनता है, ताकि हम कहीं खो ना जाएं. सो आइडेंटिटी कार्ड हैज इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन. हमारे बारे में सारी इंफॉर्मेशन आइडेंटिटी कार्ड में होती है. किसके बारे में, अबाउट अस, हमारे बारे में. एवरी चाइल्ड वियर्स एन आइडेंटिटी कार्ड मीन्स आईडी कार्ड. तो जितने भी बच्चे होते हैं स्कूल में, सब जो है आईडी कार्ड पहन के स्कूल जाते हैं. इट हैज हिज हर नेम. तो जो भी बच्चा होता है उसका नाम होता है उस पे, उसका एड्रेस होता है और नेम ऑफ द स्कूल. जिस स्कूल में वो पढ़ता है उस स्कूल का नाम होता है, उसका फोन नंबर होता है, फादर्स नेम होता है, ये भी चीजें होती है, एड्रेस होता है, ताकि हम कभी भी हो ना पाए. सो आई थिंक ऑल हैव अंडरस्टूड इट. आइडेंटिटी कार्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो आपको भी डेली पहन के स्कूल जाना है. ओके, चलिए टेक आउट योर पेंसिल्स एंड बी रेडी फॉर द एक्सरसाइजेस. सो हियर द फर्स्ट एक्सरसाइज इज फिल इन द ब्लैंक्स अबाउट योरसेल्फ. अपने बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन लिखनी है. अभी कुछ तो हमने पहले लिखी थी, कुछ और लिखेंगे. माई बर्थडे इज ऑन. कौन सी तारीख में आपका बर्थडे आता है, तो वो डेट लिखनी है आपको. मंथ लिखना है और ईयर लिखना है. सपोज माई बर्थडे कम्स ऑन 16 December 2014. So, I have to write my birthday here. And हम पूरा year तक लिख सकते हैं. Got it? Okay. The name of my best friend is. So, आपका जो भी best friend है उसका नाम लिख सकते हैं. मेरा best friend है रवि, मैंने तो उसका नाम लिख दिया. My favorite color is. आपको अपना favorite color लिखना है. So, write down your
favorite color? My favorite color is red. Now, I like to eat. क्या खाना पसंद है? So, my favorite food is momos. So, I'm writing that. आपको जो पसंद है वो लिख सकते हैं. It's your choice. Now, let's come to true false. Write true for the correct and false for the incorrect statements. Something that we do not like to do is called our favorite. So, कोई चीज अगर हमें do not like means पसंद नहीं है, अगर कोई चीज हमें पसंद नहीं है तो क्या उसे हम अपना फेवरेट चीज कहेंगे, फेवरेट थिंग कहेंगे? Is it true or false? So this is false. Write down here false. कोई चीज पसंद नहीं है तो उसे हम फेवरेट थोड़ा ना कहते हैं. Next, we write our name, address and telephone number on our clothes. हम अपना नेम, टेलीफोन नंबर और एड्रेस अपने क्लोथ्स पे लिखते हैं, कपड़ों पे लिखते हैं. नो, दिस इज ऑल्सो फॉल्स. सो राइट डाउन योर फॉल्स. वी मस्ट वियर एन आइडेंटिटी कार्ड टू स्कूल. स्कूल जाते समय हमें आइडेंटिटी कार्ड तो पहनना चाहिए. यस, सो दिस इज ट्रू. वी लाइक टू गो टू स्कूल एंड प्ले गेम्स. स्कूल जाना अच्छा लगता है, गेम्स खेलना अच्छा लगता है. यस, दिस इज ऑल्सो ट्रू. Now let's come to question and answers. What do you like to do in your free time? So free जब आप होते हो, free time में जब आप घर आ जाते हो, सारे सारे काम वाम सब कुछ करके जब आप free हो जाते हो तो आपका जो free time होता है उसमें आपको क्या करना अच्छा लगता है? You have to write here. Which is your favorite game? आपके favorite game का नाम लिखना है. And name a thing that like a toy, book or a dress that you would like to share with your brother or sister. So, किसी एक चीज का नाम लिखो जो आप अपने ब्रदर या फिर सिस्टर के साथ शेयर करना चाहते हो. वो कोई भी चीज हो सकती है, कोई टॉय हो सकता है, बुक हो सकती है या फिर कोई ड्रेस हो सकती है. सो राइट डाउन इट्स नेम हियर. क्या आप शेयर करना चाहते हो अपने ब्रदर या सिस्टर के साथ? सो चिल्ड्रन, आपको मैंने जो भी पढ़ाया आपको सब कुछ समझ में आया? ओके गुड. सो आई विल बी मीटिंग यू विद अ न्यू चैप्टर एंड you have to complete the given exercises as your homework. So children, stay related for the new video. We'll be meeting soon.